ठंडी रात। सड़क किनारे एक नन्हा पपी बैठा था। आंखें बड़ी, दिल उससे भी बड़ा। पहले 1 सेकंड में ही उसने कैमरे की तरफ देखा, जैसे पूछ रहा हो कोई है। लोग गुजरते गए, कदमों की आवाज आई, फिर खो गई। भूख से पेट सिकुड़ा, ठंड से बदन कांपा, फिर भी वो पूंछ हिलाता रहा। उम्मीद जिद्दी होती है। सुबह हुई, बारिश आई, शाम ढली। तभी एक छोटा हाथ रुका। पपी ने सिर उठाया। 1 सेकंड खामोशी। हाथ ने उसे उठा लिया। उसकी सांसें थमी नहीं, अब घर की खुशबू आ रही थी। उम्मीद जीत गई।